हेलो एवरीवन, मैं आशुतोष पांडे द स्टडी प्लेटफॉर्म के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज है 1 अप्रैल 2019 और आज हम 30 मार्च से 1 अप्रैल के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स एवं उससे जुड़े जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट्स होंगे उसे हम इस वीडियो में देखेंगे। और इसी तरह प्रत्येक दिन करंट अफेयर्स के वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उसे ज्वाइन करके आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और पिछले वीडियो में 3 क्वेश्चन क्विज के रूप में दिए गए थे, जिसका आंसर आज के वीडियो में दिया गया है। और आज भी 3 क्वेश्चन क्विज के रूप में दिए गए हैं, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो आइए आज को क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन के मामले में भारत का कौन सा स्थान है? ऑप्शन 1 है दूसरा, ऑप्शन 2 है तीसरा, ऑप्शन 3 है चौथा और ऑप्शन 4 है पांचवा। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 2 है, तीसरा स्थान है। इसके बारे में विस्तार से देखेंगे तो भारत ने वर्ष 2018 में 2299 मिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित किया है, जिससे पिछले वित्त वर्ष से 4.8% की वृद्धि देखी गई है। कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित करने के मामले में चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत क्रमशः पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर है। कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में भारत का योगदान 7% है, जबकि संयुक्त राज्य अमेरिका का 14% के लिए जिम्मेदारी लेता है। क्वेश्चन नंबर 1 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 2 है, प्रवासी भारतीय सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शन 1 है डॉक्टर राजेंद्र जोशी, ऑप्शन 2 है दीप्तेश बघेल, ऑप्शन 3 है राजलक्ष्मी और ऑप्शन 4 है अनुदित वर्मा। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 1 है। डॉक्टर राजेंद्र जोशी को प्रवासी भारतीय सम्मान से सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 2 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 3 है, 5G और कृत्रिम बुद्धिमत्ता AI के क्षेत्रों में सहयोग के लिए IIT खड़गपुर और किसके बीच समझौता हुआ है? ऑप्शन 1 है विप्रो, ऑप्शन 2 है गूगल, ऑप्शन 3 है माइक्रोसॉफ्ट और ऑप्शन 4 है फेसबुक। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 1 है, विप्रो। तो 5G और कृत्रिम बुद्धिमत्ता के क्षेत्रों में सहयोग के लिए IIT खड़गपुर और विप्रो के बीच समझौता हुआ है। क्वेश्चन नंबर 3 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 4 है, राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन 1 है 27 मार्च, ऑप्शन 2 है 28 मार्च, ऑप्शन 3 है 29 मार्च और ऑप्शन 4 है 30 मार्च। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 4 है, 30 मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 4 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 5 है, 2 दिवसीय खेल साहित्य उत्सव कहाँ शुरू किया गया है? ऑप्शन 1 है गुरुग्राम, ऑप्शन 2 है नई दिल्ली, ऑप्शन 3 है चंडीगढ़ और ऑप्शन 4 है मुंबई। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 3 है, चंडीगढ़। चंडीगढ़ में 2 दिवसीय खेल साहित्य उत्सव शुरू किया गया है। इसके बारे में विस्तार से देखेंगे तो चंडीगढ़ में 30 मार्च 2019 को 2 दिवसीय खेल साहित्य उत्सव प्ले राइट 2019 का उद्घाटन किया गया है। और यह आयोजन देश में सभी प्रकार के खेलों के बारे में जागरूकता पैदा करने के उद्देश्य से है और युवाओं को खेल में उनकी रुचि का पालन करने के लिए प्रोत्साहित करेगा। प्ले राइट 2019 में टेनिस के क्षेत्र में कबड्डी तक विभिन्न खिलाड़ियों की भागीदारी भी देखी जाएगी। क्वेश्चन नंबर 5 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 6 है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को किस देश के सर्वोच्च राज्य सम्मान से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन 1 है बोलिविया, ऑप्शन 2 है चिली, ऑप्शन 3 है कनाडा और ऑप्शन 4 है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 1 है, बोलिविया। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को बोलिविया के सर्वोच्च राज्य सम्मान से सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 6 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 7, पेरिस पुस्तक मेले 2020 अतिथि देश कौन होंगे? ऑप्शन 1 है अमेरिका, ऑप्शन 2 है भारत, ऑप्शन 3 है जापान और ऑप्शन 4 है चीन। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 2 है, भारत। पेरिस पुस्तक मेले 2020 में भारत जो है वो अतिथि देश होंगे। क्वेश्चन नंबर 7 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 8, भारत की दूसरी सबसे बड़ी राज्य स्वामित्व वाली वित्तीय कंपनी कौन बन गई है? ऑप्शन 1 है भारतीय जीवन बीमा निगम, ऑप्शन 2 है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन, ऑप्शन 3 है हाउसिंग कॉर्पोरेशन और ऑप्शन 4 है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 2 है, पावर फाइनेंस
कॉरपोरेशन, इसके बारे में विस्तार से देखेंगे। तो राज्य के स्वामित्व वाली पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन पीएफसी ने सरकार को 14,500 करोड़ रुपए हस्तांतरित करके आरआईसी लिमिटेड में बहुमत हिस्सेदारी का अधिग्रहण पूरा कर लिया है। दोनों संस्थाओं का विलय अगले वित्तीय वर्ष में सरकार के परामर्श से पूरा किया जाएगा और इस अधिग्रहण और विलय से भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई के बाद मौजूदा बाजार पूंजी के आधार पर देश में पीएफसी दूसरी सबसे बड़ी सरकारी स्वामित्व वाली वित्तीय निगम बन जाएगी और साथ ही पीएफसी भारत में तीसरी सबसे अधिक लाभ कमाने वाली वित्तीय निगम भी होगी। क्वेश्चन नंबर 8 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 9 है, भारत और किस देश के बीच विशाखापट्टनम में द्विपक्षीय अभ्यास ओशन डेक्स आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन 1 है अमेरिका, ऑप्शन 2 है जापान, ऑप्शन 3 है चीन और ऑप्शन 4 है ऑस्ट्रेलिया। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 4 है, ऑस्ट्रेलिया। क्वेश्चन नंबर 9 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10, 5G नेटवर्क शुरू करने वाला दुनिया का पहला जिला कौन बन गया है? ऑप्शन 1 है शंघाई, ऑप्शन 2 है ओस्लो, ऑप्शन 3 है न्यूयॉर्क और ऑप्शन 4 है लंदन। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 1 है, शंघाई। तो 5G नेटवर्क शुरू करने वाला दुनिया का पहला जिला जो है वो शंघाई बन गया है। इसके बारे में विस्तार से देखेंगे। तो चीन के शहर शंघाई ने शनिवार को दावा किया है कि वह 5G कवरेज और ब्रॉडबैंड गीगाबिट नेटवर्क वाला विश्व का पहला जिला बन गया है। 5G अगली जनरेशन की सेल्यूलर टेक्नोलॉजी है जो 4G की तुलना में 10 से 100 गुना तेज डाउनलोड स्पीड देता है। क्वेश्चन नंबर 10 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11 है, भारत को किस फसल की 5 किस्मों के लिए जीआई टैग प्रदान किया गया है? ऑप्शन 1 है चाय, ऑप्शन 2 है कॉफी, ऑप्शन 3 है अंगूर और ऑप्शन 4 है संतरे। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 2 है। कॉफी के लिए भारत को 5 किस्म की जीआई टैग प्रदान किए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 11 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, किस प्रदेश के तासिंग गांव में विश्व का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र बनाया गया है? ऑप्शन 1 है हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन 2 है जम्मू कश्मीर, ऑप्शन 3 है अरुणाचल प्रदेश और ऑप्शन 4 है उत्तराखंड। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 1 है, हिमाचल प्रदेश में तासिंग गांव में विश्व का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र बनाया गया है। क्वेश्चन नंबर 12 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13 है, किस पूर्व गवर्नर की इंडियन फिस्कल फेडरलिज्म नामक पुस्तक लॉन्च की गई है? ऑप्शन 1 है विमल जलान, ऑप्शन 2 है डॉक्टर YV रेड्डी, ऑप्शन 3 है रघुराम राजन और ऑप्शन 4 है उर्जित पटेल। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 2 है, डॉक्टर VIV रेड्डी। क्वेश्चन नंबर 13 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, किस प्रदेश सरकार के स्कूल की शिक्षक मनु गुलाटी को मार्था फेरल अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन 1 है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन 2 है दिल्ली, ऑप्शन 3 है हरियाणा और ऑप्शन 4 है उत्तराखंड। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 2 है, दिल्ली। क्वेश्चन नंबर 14 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, किस देश में दुनिया की सबसे लंबी नमक गुफा की खोज की गई है? ऑप्शन 1 है अमेरिका, ऑप्शन 2 है चीन, ऑप्शन 3 है जापान और ऑप्शन 4 है इजराइल। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 4 है, इजराइल में दुनिया की सबसे लंबी नमक गुफा की खोज की गई है। क्वेश्चन नंबर 15 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, अजाली असोमानी एक बार फिर किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? ऑप्शन 1 है कोमोरोस, ऑप्शन 2 है इथोपिया, ऑप्शन 3 है घाना और ऑप्शन 4 है नाइजीरिया। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 1 है, कोमोरोस। तो अजाली असोमानी एक बार फिर से कोमोरोस के राष्ट्रपति चुने गए हैं। क्वेश्चन नंबर 16 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, किस संसद ने सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाया है? ऑप्शन 1 है रूसी संसद, ऑप्शन 2 है भारतीय संसद, ऑप्शन 3 है अमेरिकी संसद और ऑप्शन 4 है यूरोपीय संसद। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 4 है, यूरोपीय संसद। क्वेश्चन नंबर 17 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, आतंकवादी वित्त पोषण
से लड़ने के लिए किसके द्वारा पहला संकल्प पारित किया गया है? ऑप्शन 1 है संयुक्त राष्ट्र महासभा, ऑप्शन 2 है यूरोपीय संघ, ऑप्शन 3 है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद और ऑप्शन 4 है आसियान। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 1 है संयुक्त राष्ट्र, ऑप्शन नंबर 3 है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद। क्वेश्चन नंबर 18 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। मंत्रिमंडल ने किस क्षेत्र में रिसर्च कार्यक्रम के 5 साल के विस्तार को मंजूरी दी है? ऑप्शन 1 है बायोमेडिकल, ऑप्शन 2 है कृषि, ऑप्शन 3 है बायोफ्यूल और ऑप्शन 4 है बायोकेमिकल। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 1 है बायोमेडिकल। क्वेश्चन नंबर 19 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20। भारतीय निर्वाचन आयोग ने आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में आगामी लोकसभा चुनाव के लिए किसे विशेष पर्यवेक्षक नियुक्त किया है? ऑप्शन 1 है गोपाल मुखर्जी, ऑप्शन 2 है श्वेता नंदन, ऑप्शन 3 है MR कुमार और ऑप्शन 4 है DK स्वामी। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 1 है गोपाल मुखर्जी। क्वेश्चन नंबर 20 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21। बैंक ऑफ बड़ौदा सभी प्रमुख कृषि आवश्यकताओं के समाधान प्रदान करने के लिए किस नाम से कृषि डिजिटल प्लेटफॉर्म विकसित करेगा? ऑप्शन 1 है बड़ौदा किसान, ऑप्शन 2 है कृषि बैंक, ऑप्शन 3 है किसान बैंक और ऑप्शन 4 है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 1 है बड़ौदा किसान। क्वेश्चन नंबर 21 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22। अभय ठाकुर किस देश के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त हुए हैं? ऑप्शन 1 है बेनिन गणराज्य, ऑप्शन 2 है कांगो गणराज्य, ऑप्शन 3 है मिस्र और ऑप्शन 4 है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 1 है बेनिन गणराज्य। क्वेश्चन नंबर 22 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23। polyx.com ने निम्न में से किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? ऑप्शन 1 है वीरेंद्र सहवाग, ऑप्शन 2 है विराट कोहली, ऑप्शन 3 है सचिन तेंदुलकर और ऑप्शन 4 है जहीर खान। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 1 वीरेंद्र सहवाग। क्वेश्चन नंबर 23 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24। 4G उपलब्धता में मामले में 95% से अधिक अंक प्राप्त करने वाला भारत का 2 शहर कौन सा है? ऑप्शन 1 है पटना और भोपाल, ऑप्शन 2 है धनबाद और रांची, ऑप्शन 3 है दिल्ली और पुणे और ऑप्शन 4 है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 2 धनबाद और रांची। क्वेश्चन नंबर 24 कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। निम्न में से किसे एसोचैम द्वारा देश में सर्वश्रेष्ठ खेल महासंघ के पुरस्कार प्रदान किया गया है? ऑप्शन 1 है नेशनल राइफल एसोसिएशन ऑफ इंडिया, ऑप्शन 2 है BCCI, ऑप्शन 3 है ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन और ऑप्शन 4 है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 1 नेशनल राइफल एसोसिएशन ऑफ इंडिया। और कल के क्विज को क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन था किसने चिकित्सा अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए नए औषधि और नैदानिक परीक्षण नियमों को अधिसूचित किया है? ऑप्शन 1 था केंद्र सरकार, ऑप्शन 2 था मध्य प्रदेश सरकार, ऑप्शन 3 था उत्तर प्रदेश सरकार और ऑप्शन 4 था तेलंगाना सरकार। तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन नंबर 1 केंद्र सरकार। सेकेंड क्वेश्चन था हाल ही में किस महापुरुष के स्वास्थ्य रिकॉर्ड प्रकाशित किए गए हैं? ऑप्शन 1 था महात्मा गांधी, ऑप्शन 2 था बाल गंगाधर तिलक, ऑप्शन 3 था लाला लाजपत राय और ऑप्शन 4 था सुभाष चंद्र बोस। तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन नंबर 1 महात्मा गांधी। और थर्ड क्वेश्चन था किसके द्वारा परमाणु जैविक रासायनिक प्रशिक्षण सुविधा का शुभारंभ किया गया है? ऑप्शन 1 था थल सेना, ऑप्शन 2 था वायुसेना, ऑप्शन 3 था नौसेना और ऑप्शन 4 था कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन नंबर 3 नौसेना। और आज के क्विज का क्वेश्चन है रिजर्व बैंक द्वारा किस बैंक पर 2 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है? ऑप्शन 1 है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ऑप्शन 2 है पंजाब नेशनल बैंक, ऑप्शन 3 है यस बैंक और ऑप्शन 4 है इंडियन ओवरसीज बैंक। सेकंड क्वेश्चन है किसको क्रूर वैश्य बैंक के गैर कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन 1 है NS श्रीनाथ, ऑप्शन 2 है अरुंधति भट्टाचार्य, ऑप्शन 3 है जयवंत सिंह और ऑप्शन 4 है कोई नहीं। और थर्ड क्वेश्चन है
किसने ताइपे में आयोजित 12वीं एशियाई एयर गन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है? ऑप्शन 1 है मनु भाकर, ऑप्शन 2 है सौरभ चौधरी, और ऑप्शन 3 है दोनों, और ऑप्शन 4 है कोई नहीं। तो इन तीनों क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।